एक मिनट निकाल के हमारी इस बातों को ध्यान से सुनिएगा। हर दिन 1.5 GB डाटा तो आप लोग यूं ही उड़ा देते हैं फालतू। भाई बहुत कस के डर लग गया यार, यहाँ से निकलते हैं भाई, बहुत डर लग गया। कोई ठीक नहीं भाई, बहुत बड़ा जंगल है ये, बंद करते हैं। भाई आवाज़ देख रहे हो, आवाज़ खतरनाक खतरनाक से आ रही है। गाड़ी उड़ी भी आना बंद हो गया है और पूरा जंगल है और यहाँ कोई नहीं है। भाई निकलते यहाँ से, बंद करते भाई।